अस्सलामु आलेकुम आज हमारा MDCAT vocab का word number 10 है और आज हमारी B alphabet से होने वाली vocab का आवाज हो रहा है ठीक है तो आज का जो हमारा word है वो है boon इसका मजलब होता है अतिया, आसानी, सहूलत ठीक है हम आम तोर पर इससे अतिया के माइनों में लेते हैं ठीक है और boon जो है वो एक noun है power to speech के according ठीक है यह चीज़ आपने याद रखनी है कि यह एक noun है इसके बाद इसकी explanation यही है कि something that is very helpful and makes life easier for you यहनि कोई भी इस चीज़ जो आपकी सहूलत हो आपके लिए यहनि आपको अतिया कर दी जाए यहनि आपको मुफ्त में मिल जाए यहनि आपके लिए असानी पैदा कर दे उसे हम boon कहते हैं ठीक है इसके synonyms की बात करें तो इसके synonyms मैं आपको यहां पर लिखके दिखा दूँगा उसके बाद हम इसके antonyms भी देखेंगे और हम एक sentence भी बनाएंगे ठीक है मैं हमेशा जो भी word आपको सिखाता हूँ मैं उसका sentence लाज़मी मनाता हूँ ताके आप उसे easily pick कर सकें उसके practical application देख सकें उस word को easily अपने brain में store कर सकें ठीक है तो synonyms में इसके आता है companionable, cannibal, ठीक है मैं आपको असान माले अगर बताओं तो हम कह सकते हैं favor जो हम आम तोर पर यह word यूज़ करते हैं इसके लावा grace और हम कह सकते हैं advantage या हम sociable कह सकते हैं और इसके लावा comfort है support है support comfort release भी हम कह सकते हैं ठीक है तो यह हमारे कुछ synonyms से ठीक है इसके बाद अगर हम antonyms की बात करें तो हमाई पास आता है disadvantage, drawback, hindrance इसके लावा हम impediment भी कह सकते हैं hurdle, interference, obstacle hurdle, obstacle, obstacle ठीक है और इसके उर्दु के माईनों में आप सभूलत भी दिख सकते हो ठीक है और इसका अगर हम sentence बनाए तो हम इसका easy sentence बना सकते हैं कि parks are a great boon to people in big cities ठीक है और इसके लावा हम इसका एक और sentence यह भी मिना सकते हैं कि the new software will prove a boon to internet users ठीक है और भी आप इसके मजीद जुमले भी बना सकते हैं अपने understanding के लिए ठीक है तो उमीद करते हूं आपको वीडियो समाज जाए होगी और जो मैंने आपको समझाने कोशिश की है उससे आपने pick कर लिया होगा मिलते है नेक्स वीडियो में अलात अला हम सबका हामियो नासीरो अला हाफिस